जिस बंदे ने द फोर्थ ग्रेट निंजा वॉर में हाशिरामा तक को सरपास कर दिया था, पेन के साथ जिसने युद्ध के दौरान एक्सटेंसिव यूज ऑफ शैडो क्लोन्स और सेज मोड को मास्टर करके तोबी रामा को सरपास किया, जिसने अपनी सेज मोड की महारत के कारण ही हिरुशिन सारुतोबी को भी सरपास किया, जिसने कुरामा के पूरे चक्रा को एक्सेस करके और उसे अपने सेज मोड के साथ कंबाइन करके मिनाटो नामी काजे तक को सरपास कर दिया था, जिसने रियल सेंसिंग और हीलिंग एबिलिटीज को मास्टर करके सुनाडे को सरपास किया। फोर्थ ग्रेट निंजा वॉर में डबल मंगेक्यू शारिंगन वाले काकाशी सेंसी को भी सरपास करके आखिर वो बन ही गया द ग्रेटेस्ट होकागे ऑफ ऑल टाइम, द वन एंड ओनली नारुतो उजुमा।